चाय पीना हो तो आ जाने का, हम दे देंगे आपको। चाय का तो पता नहीं, लेकिन उससे पहले मैं रेनकोट पहन के निकल जाता हूँ हमारे यहाँ की ओलन नदी देखने के लिए। यहाँ आके देखा तो नदी में अब तक की सबसे बड़ी बाढ़ आ गई है। वही मिला वो मुझे इन लोगों के पास ले आया। ये लोग मुझे बिना बताए ही यहाँ पे चले आए थे अकेले अकेले। वहाँ से वापस पुल पे चले आए तो चेतन भाई मिल गए तो उनके साथ बात की। और ये देखिए पुल के नीचे का व्यू, ऐसा व्यू लेने के लिए कैमरा यहाँ से डाल दिया था। और ये रहा हमारा पिंटू भाई यूनिक छाते के साथ। यहाँ पे मंदिर है, वो भी डूब चुका है। पानी देखने की एक्साइटमेंट इतनी बढ़ गई कि ये हमें सीधा काकरिया गांव ले आई। यहाँ अंबिका नदी में पानी देखने चले आए, लेकिन सोचा था इतना है नहीं। ये एक्साइटमेंट इतनी बढ़ गई कि हम महुआ जाने के लिए मजबूर हो गए। यहाँ तो सड़क के आसपास भी पानी ही पानी है। यहाँ के पता चला कि महुआ को भी अलर्ट पे रखा है क्योंकि पानी का स्तर लगातार बढ़ रहा है। अब हम यहाँ से निकल के जा रहे हैं नए पुल पे। पूर्णा नदी भी अपने रुद्र स्वरूप पे है और आज तो अमास भी है। करचिलिया से महुआ जाने वाले रास्ते पे भी पानी आ गया है। अब घूम के जाना पड़ेगा घर।